हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल गेन ब्रेन विद हिमांशी ऋषि। सो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट अपडेट जो कि रहने वाला है EMRS JS से टाइपिंग टेस्ट या फिर स्किल टेस्ट से रिलेटेड। सो अगर आप चैनल पे न्यू है जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी हम डिस्कस करेंगे कि कब होगा आपका स्किल टेस्ट अगर आप शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं JS के। अभी एक सर्कुलर जारी हुआ है जिसमें डेट्स इन्होंने बहुत क्लियरली मेंशन करी है कि आपका एग्ज़ाम कहाँ पर है और किस दिन है, एडमिट कार्ड कब आएंगे, सब कुछ उन्होंने मेंशन कर रखा है। मोर ओवर ये एक अच्छी न्यूज़ है फॉर दोज कैंडिडेट्स जिनको प्रोविजनल अपॉइंटमेंट लेटर मिल गया है। वो भी आपको इस वीडियो के टूवर्ड्स द एंड ऑफ द वीडियो आई विल डिस्कस दैट एज वेल, तो आपको वो भी अपडेट एक ज़रूर मिलेगा। सो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि EMRS की वेबसाइट में थोड़ी देर पहले ही एक सर्कुलर अपलोड हुआ है रिगार्डिंग द JS से टाइपिंग टेस्ट, जिसमें बहुत क्लियरली मेंशन्ड है अबाउट द डेट्स एंड द एड्रेस जहाँ पे आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। सो बेसिकली आपके स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा, यही वो सर्कुलर है। तो आप देख सकते हैं जैसे कि विद रेफरेंस टू द EMRS स्टाफ सिलेक्शन 2023, the skill test of the shortlisted candidates for the post of JSA shall be conducted on 15th, 16th and 17th May 2024। मतलब आपका जो स्किल टेस्ट है, जो भी शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स हैं उनका जो स्किल टेस्ट है वो होगा 15, 16, 17 मई 2024 को। और कहाँ पे होगा, वेन्यू आपको दिया हुआ है AIIISG जो कि जनकपुरी में है, दिल्ली में। और नियरेस्ट रेलवे स्टेशन इन्होंने बता रखा है दिल्ली कैंट है। और एयरपोर्ट से अगर आप फ्लाइट से आ रहे हैं तो IGI एयरपोर्ट है। सो दिल्ली में आपको कम्यून करने में बिल्कुल भी कहीं दिक्कत नहीं होगी, आप इजीली जनकपुरी पहुंच सकते हैं। अगर आप एयरपोर्ट से भी आओ, एयरपोर्ट से भी जनकपुरी ज़्यादा दूर नहीं है एंड दिल्ली कैंट से तो काफ़ी पास है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आप ट्रेन से भी आओगे, बिकॉज इट्स नियर द रेलवे स्टेशन। और रही बात एडमिट कार्ड की, सेकंड पॉइंट एडमिट कार्ड के बारे में लिखा है। इसमें क्या लिखा है अब हम पढ़ते हैं। The link for admit card shall be released shortly on EMRS website। जो आपका एडमिट कार्ड है शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स का, वो EMRS वेबसाइट पे जल्दी वो अपलोड कर देंगे। देन थर्ड पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। नो रिक्वेस्ट फॉर चेंज इन द डेट एंड टाइम ऑफ स्किल टेस्ट विल बी एंटरटेन्ड। स्किल टेस्ट जो आपका होगा उसकी डेट बिल्कुल भी नहीं चेंज करेंगे, ठीक है। नो ट्रैवल एक्सपेंसेस, आपके जो ट्रैवल एक्सपेंसेस होंगे वो आपको खुद ही बियर करने पड़ेंगे, आपको गवर्नमेंट से या EMRS की तरफ से कुछ नहीं मिलेंगे एक्सपेंसेस। देन फिफ्थ पॉइंट, द स्किल टेस्ट स्केड्यूल फॉर द कैंडिडेट्स इंडिकेटिंग देयर रोल नंबर एंड डेट इज गिवन बिलो एज एनेक्चर। डिटेल ऑफ द शिफ्ट एंड रिपोर्टिंग टाइम शैल बी कम्युनिकेटेड थ्रू एडमिट कार्ड्स। अब ये जो सर्कुलर है ना, ये बहुत बड़ा सर्कुलर है। जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं उनका रोल नंबर के साथ मेंशन किया है कि आपका स्किल टेस्ट इस दिन है, ठीक है। अब शिफ्ट वगैरह आपके एडमिट कार्ड में वो कह रहे हैं मेंशन कर देंगे, बट आप डेट देख लीजिए कि आपके रोल नंबर के हिसाब से कि किस दिन आपका स्किल टेस्ट पड़ेगा, उस हिसाब से आप अपनी ट्रेन या फिर फ्लाइट बुक कर सकते हैं। बट वो भी आप तभी करेंगे बेसिकली जब आपको टाइम पता होगा कौन सी शिफ्ट में है। देन जो लास्ट पॉइंट है ये है सिक्स्थ पॉइंट, द डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ऑफ द फाइनली selected candidates after declaration of the result of skill test for the post of JSA is tentatively scheduled on 30th May and 31st। ओके, इन्होंने ये भी बता दिया कि जो स्किल टेस्ट का आपका जो भी मतलब रिजल्ट रहेगा, उन बच्चों का जो पास हो जाएंगे, जो उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, टेंटेटिव मतलब है कि पक्की डेट्स नहीं है, चेंज भी हो सकती है, बट आप मान के चलिए 60-70% या 80% जो डेट रहेगी आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की, वो रहेगी 30 और 31 मई की। अब आपको क्या करना है, आप
अगर EMRS जैसे कि कैंडिडेट है, अगर आप शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स में अगर आपका नाम है, तो आप EMRS की वेबसाइट पे जाइए और देखिए आपका जो रोल नंबर है वो किस दिन कौन सी डेट पे आपका स्किल टेस्ट होगा। तो आप पूरा सर्कुलर ज़रूर आप चेक करिए, अपना रोल नंबर फाइंड करिए। EMRS की मेन वेबसाइट पे आपको ये मिल जाएगा। अदरवाइज़ मैंने अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे भी डाल दिया है ये सर्कुलर, वहाँ से भी आप PDF लेके देख सकते हैं। और अपने व्हाट्सएप ग्रुप का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं मेरा व्हाट्सएप ग्रुप। मोर ओवर अब हम आते हैं EMRS की ज्वाइनिंग पे। तो ये एक अच्छा संकेत है, एक अच्छा साइन है कि डेफिनेटली काम चल रहा है नेस्ट के ऑफिस में, तभी इन्होंने स्किल टेस्ट का भी डाला है। मैंने अपनी पहले की वीडियो में भी बताया था कि मई में JSA का टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा, और मैंने ये भी कहा था कि मई मिड में फाइनल अपॉइंटमेंट लेटर भी आ जाएगा, ज्वाइनिंग अपडेट जो मैंने दी थी। बट अब वो नेस्ट के जो कर्मचारी हैं वो खुद ही, अगर उन्हें कॉल करो तो वो खुद ही कह रहे हैं या तो मई एंड में आएगा, नहीं तो जून में डेफिनेटली आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो आप मई एंड तक आप मान के चलिए कि जो कैंडिडेट्स को प्रोविजनल अपॉइंटमेंट लेटर मिल गया है, सो मई एंड तक उन्हें भी लास्ट वीक ऑफ द मई उन्हें भी अपना फाइनल अपॉइंटमेंट लेटर देखने को मिल सकता है। सो आज की वीडियो में इतना ही था। आई होप आपको ये वीडियो वैल्यूएबल लगी हो तो ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल पे न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। हैव अ गुड डे।